गुड मॉर्निंग क्लास. सो नाउ वी आर स्टार्टिंग अवर न्यू लेक्चर ऑन चैप्टर 4, दैट इज ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी. दिस इज योर चैप्टर 4 एंड वी आर स्टार्टिंग अवर न्यू लेक्चर 5, दैट इज वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन. ओके, इन द लास्ट लेक्चर वी हैव स्टडीड अबाउट वॉट इज लिबरलाइजेशन. सो अगेन फॉर रिविजन, लिबरलाइजेशन रेफर्स टू रिमूव ट्रेड बैरियर्स और रिस्ट्रिक्शन सेट बाय द गवर्नमेंट. Whatever trade barriers and restrictions which are set by the government, if we remove it, then it is called liberalization. Okay. Now, next topic is World Trade Organization. WTO is the short form of World Trade Organization. We have just studied that the liberalization of foreign trade and investment in India was supported by some very powerful international organizations. These organizations believe that all barriers to foreign trade and investment are harmful. There should be no barriers. In their opinion, trade between countries should be free. कि अगर हम लोग trade कर रहे हैं from one country to another country, then it should be free. There should be no any restrictions or barriers. All countries in the world should liberalize their policy. तो जितनी भी countries हैं world की, उन्होंने अपनी जो भी policy थी सबको liberalize कर दिया. Liberalize मतलब remove कर दिया. Okay? Now, WTO. WTO, what is WTO? WTO is one such organization whose aim is to liberalize international trade. WTO, World Trade Organization, वो organization है जिसका aim है, जिसका purpose ये है कि उसने international trade को liberalize करना है. It was started at the initiative of the developed country. ये जो है start हुआ था initiative developed countries के लिए. ठीक है, मतलब initiative की तरह काम कर रहा था. WTO established rules regarding international trade and sees that these rules are obeyed. और देखा कि ये rules obey हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं. 149 countries of the world are currently members of the WTO. अगर 149 जो countries है world की, वो members हैं WTO के. ठीक है, दो. WTO is expected to allow free trade for all. Free trade for all. In practice, it is observed that developed countries have unfairly retained trade barriers. कि जो developed countries हैं वो unfairly retained कर रही हैं trade barriers को. On the other hand, WTO rules have forced the developing countries to remove trade barriers. वो क्या कर रहे हैं कि जो WTO हो है वो जो developing countries हैं उनको force कर रही है कि तुम जितने भी तुम्हारे barriers हैं उन सबको हटा दो. ठीक है. An example of this is the current debate on trade in agricultural products. अगर हम agricultural products के बारे में बात करते हैं तो उसमें current debate जो चल रही है, that is the example of this. Okay. Now, on the basis of this lecture, that is here from here, you have to fill this. Let's out work this out 7. It is in page number 70 in my book. Maybe it is different in your book. Okay, so WTO, after the paragraph of WTO, you have to attempt this paragraph, this fill up in your book. Okay, you don't need to do it in your notebook, you just have to fill up in your book only. WTO was started at the initiative of, I have already explained you, you will get these answers from this para. Okay, the WTO, aim of WTO, you have to write. WTO established rules regarding, you have to write. देखो यहाँ पे लिखा है international trade for all the countries and sees that, what sees that? Rules are obeyed. In practice, trade between countries is not, क्या हुआ था in practice में कि countries जो है क्या कर रही थी, काम नहीं कर रही थी. ठीक है, developing countries like India have, whereas developed countries in many cases have continued to provide protection to their consumers. So you have to fill this fill-ups in your book only. That is in page number 70. It is in my book. Maybe it is different in your book. Okay. And this fill-ups is based on this paragraph, that is WTO. Okay. I have written notes here. You have to write these notes in your notebook and these fill-ups in your book only. Okay. Now, debate on trade practices. So just see in your book, here is a box. That is debate on our trade practices. You have studied in chapter 2 that the agricultural sector provides the bulk of employment and a significant portion of GDP in India.
Compare this to a developed country such as US with its share of agriculture in GDP at 1% and its share in total employment at tiny 0.5%. And yet, this is very small percentage of people who are engaged in agriculture in US. अगर हम US की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे बहुत कम लोग होते होंगे जो खेती बाड़ी करते होंगे, यानी कि 1% है, 0.5% है जो कि उनका लाइवलीहुड उससे चल रहा है एग्रीकल्चर से, ठीक है ना. सो US गेट ह्यूज सम्स ऑफ मनी फ्रॉम द US गवर्नमेंट फॉर प्रोडक्शन एंड फॉर एक्सपोर्ट्स टू अदर कंट्री. US जो है US को बहुत बड़ी अमाउंट मिलती है, बहुत पैसे मिलते हैं US गवर्नमेंट से प्रोडक्शन के लिए और एक्सपोर्ट्स के लिए कि दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर सके. ड्यू टू दिस ह्यूज मनी दैट दे गेट, US फार्मर्स कैन सेल द फार्म प्रोडक्ट्स एट नॉर्मली लो प्राइजेस. उनको बहुत पैसे मिल रहे हैं तो जो भी फार्म प्रोडक्ट्स होते हैं वो कम प्राइजेस में उनको बेच देते हैं. जो सरप्लस फार्म प्रोडक्ट्स हैं आर सोल्ड इन अदर कंट्री मार्केट्स एट लो प्राइजेस, सेवरली अफेक्टिंग फार्मर्स इन दिस कंट्री. अब क्या हुआ, उनको बाहर से जब सस्ती चीज़ें मिल रही हैं तो जो उस कंट्री के जो फार्मर्स हैं उनको ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है, ठीक है ना. डेवलपिंग कंट्रीज आर देयरफॉर डिमांडिंग द डेवलप कंट्री गवर्नमेंट्स, वी हैव रिड्यूस ट्रेड बैरियर्स एज पर WTO रूल. WTO रूल का था तो इसलिए हमने ट्रेड बैरियर्स रिमूव कर दिए. बट यू हैव इग्नोर द रूल्स ऑफ WTO एंड हैव कंटिन्यू टू पे योर फार्मर्स विद सम ऑफ मनी. लेकिन जो रूल्स हैं उसको तुम्हें इग्नोर करना पड़ेगा और तुम्हें अपने फार्मर्स को हिस्सा सम ऑफ मनी देना पड़ेगा. यू हैव आस्क्ड अवर गवर्नमेंट टू स्टॉप सपोर्टिंग अवर फार्मर्स बट यू आर डूइंग योर सेल्फ, इज दिस एंड फेयर ट्रेड. सो ये है हमारा डिबेट ऑन ट्रेड प्रैक्टिसेस. ओके, इट्स जस्ट अ डिबेट, यू डोंट नीड टू राइट इट इन योर नोटबुक. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन इन इंडिया. वॉट इज द इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन इन इंडिया. सो जस्ट सी हियर, impact of globalization in India, that is, since the start of globalization the Indian economy has come a long way. What has been its effect on the lives of the people. अगर हम globalization की बात कर रहे हैं तो globalization का लोगों की जिंदगी पे क्या प्रभाव पड़ा, क्या impact पड़ा. okay, so we look at some of the evidence. इसके लिए हम कुछ proof देखेंगे, जैसे globalization and greater competition among producers, चाहे वो local हों चाहे वो foreign producers हों, दोनों के लिए फ़ायदा हुआ है. हैव बीन एडवांटेज टू कंज्यूमर, पर्टिकुलरली द वेल ऑफ सेक्शन जो थे अर्बन एरियाज के. देयर इज ग्रेटर चॉइस, उनके पास ज़्यादा अच्छी चॉइस हो गई है. नाउ फॉर दिस कंज्यूमर दे नाउ इन्जॉय इम्प्रूव क्वालिटी एंड लोअर प्राइज फॉर सेवरल प्रोडक्ट. बहुत से प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और प्राइस लो है, ठीक है, वेराइटी मिल गई है लोगों को. एज अ रिजल्ट दीज पीपल टूडे इन्जॉय मच हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग दैन वॉज पॉसिबल अर्लियर. जो पहले पॉसिबल नहीं था अब उसके ग्लोबलाइजेशन की वजह से लोगों को ये चीज पॉसिबल हो गई है कि वो लोग अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं. इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन अमंग प्रोड्यूसर्स एंड वर्कर्स हैज नॉट बीन यूनिफॉर्म. अगर हम प्रोड्यूसर और वर्कर्स की बात कर रहे हैं तो दोनों में सेम नहीं है, ठीक है. Firstly, MNC have significantly increased their investment in India over the past 15 years, which means investing in India has been more beneficial for them. तो अगर वो इंडिया में इन्वेस्ट करते तो ज़्यादा उनको फ़ायदा हुआ करता था. MNC have been more interested in, MNC जहाँ तक इसमें इंटरेस्ट रखते थे, MNCs have been more interested in industries such as cell phones, automobiles, electronics, soft drinks, fast food or services such as banking in urban areas. These products have a large number of well-off buyers in these industries and services. New jobs have been created. Also, local companies which supply raw materials, unko bhi wo bhi expand ho sake, theek hai na. Secondly, many of the Indian companies have been able to benefit from the increased competition. जो बहुत सी टॉप इंडियन कंपनीज हैं उनको भी फ़ायदा हुआ, जो कॉम्पिटिशन बढ़ा उससे फ़ायदा हुआ. उन्होंने अपना प्रोडक्शन बढ़ाया, दे हैव रेज देयर प्रोडक्शन स्टैंडर्ड बाई इन्वेस्टिंग इन न्यूअर टेक्नोलॉजी, प्रोडक्शन मैथड में इन्वेस्ट करके. सम हैव गेन फ्रॉम सक्सेसफुल कोलेबरेशन एंड विद फॉरन कंपनी, उनका कोलेबरेशन हुआ फॉरन कंपनी के साथ में. Also, globalization has enabled some large Indian companies to emerge as multinational themselves. खुद में multinational बनने के लिए उन globalization ने सबको इस योग्य बनाया. जैसे टाटा मोबाइल मोटर्स की बात करते हैं, ऑटोमोबाइल, इन्फोसिस आईटी है, रेनबेक्सी मेडिसिन की है, एशियन पेंट्स हैं,
ठीक है, इन सबको आर सम इंडियन कंपनी विच आर नाउ एक्सपेंडिंग देयर ऑपरेशंस वर्ल्ड वाइड. ये इंडियन कंपनीज थी लेकिन अब इनका जो काम हो रहा है वर्ल्ड वाइड में भी हो रहा है, पूरे वर्ल्ड में काम कर रहा है ड्यू टू ग्लोबलाइजेशन. ग्लोबलाइजेशन हैज ऑल्सो क्रिएटेड न्यू अपॉर्चुनिटीज फॉर कंपनीज दैट प्रोवाइड सर्विसेज पर्टिकुलरली दोज इन्वॉल्विंग आई टी. जिसमें आई टी इन्वॉल्व होता है उनको भी अलग अलग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया है ग्लोबलाइजेशन ने. द इंडियन कंपनी विच प्रोड्यूसेज अ मैगजीन फॉर द लंडन बेस्ड कंपनी एंड कॉल सेंटर्स आर सम एग्जाम्पल्स. इनकी हम एग्जाम्पल की बात करते हैं तो ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं. ठीक है, इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक बचेगा स्ट्रगल फॉर अ फेयर ग्लोबलाइजेशन. वॉट इज द स्ट्रगल फॉर अ फेयर ग्लोबलाइजेशन. इसके बाद हम लोग बात करेंगे, इसमें कुछ हमारे लेट्स वर्क दीज आउट है, कुछ ब्लॉक्स वाली स्टोरी हैं, दैट इज डिबेट वगैरह है. सो वी विल स्टडी अबाउट इट इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. इन आवर नेक्स्ट लेक्चर दिस चैप्टर विल बी फिनिश्ड. ओके, एंड एज यू नो दैट योर टर्म फर्स्ट एग्जामिनेशन विल बी हेल्ड इन मिड ऑफ सेप्टेम्बर. यू हैव गॉट योर डे शीट एंड टाइम टेबल ऑल्सो. सो यू नो दैट इन योर टर्म फर्स्ट एग्जामिनेशन इकोनॉमिक्स कवर्स टू चैप्टर्स, दैट इज चैप्टर वन एंड चैप्टर टू. ओके, डेवलपमेंट दैट इज ऑल्सो कम्स अंडर द यूनिट फर्स्ट एग्जामिनेशन. यू ऑल्सो हैव टू प्रिपेयर फॉर इट. एंड सेकेंड चैप्टर विल ऑल्सो कम, दैट इज सेक्टर्स ऑफ द इंडियन इकोनॉमी. ओके, सो इन आवर नेक्स्ट लेक्चर वी विल कम्प्लीट द होल सिलेबस ऑफ इकोनॉमिक्स, दैट इज स्टिल चैप्टर फोर. एज यू नो दैट यू हैव टोटल चैप्टर फाइव इन योर इकोनॉमिक्स. चैप्टर फाइव that is consumer rights, that is in your project. So you don't need to do as a theory because I already explained it as a verbally. Okay, theory portion have only four chapters, that is this is your last chapter and this will complete in our next lecture. After that we will start our revision. Okay, so we will start our revision. You can send me your, you can write your queries, your doubt portion in a page and then upload with your homework also. Okay, so that I can explain these topics firstly in when our revision will get starts. Okay, thank you, have a nice day.